ये उज्जयी प्राणायाम है और जो जो लोग स्नोर कर रहे हैं मतलब खर्राटे ले रहे हैं उनके लिए नंबर 1 ट्रीटमेंट है जो बहुत लोग नहीं जानते हैं। कई लोग ये भी नहीं जानते हैं कि खर्राटे लेना, मोटापा और डायबिटीज एक दूसरे के चिट्टे पिट्टे हैं। 60 से 80% डायबिटिक्स खर्राटे लेते हैं, आपके घर में ही होंगे। और उनको बोलिए उज्जयी प्राणायाम शुरू करें, यहां से गला पकड़ के रख के नाक से सांस लेने का और धीरे धीरे छोड़ने का। 1 मिनट में 5 से 6 बार करना है और यही 5 से 10 मिनट सोने के पहले करना है। ये जान ले कि खर्राटे लेने की वजह से आपकी स्लीप थोड़ी इंटरप्ट हो सकती है और इसकी वजह से आपको कम ऑक्सीजन मिलेगा, जिसकी वजह से आपका इन्फ्लेमेशन बढ़ता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ता है। खर्राटों से और स्लीप एपनिया से आपका ग्रेलिन हार्मोन बढ़ जाता है जो भूख वाला हार्मोन है, और आपका लेप्टिन हार्मोन कम हो जाता है जो आपको सैटिस्फैक्टी मतलब ये बताता है कि आपका पेट भर गया है। इसलिए जो खर्राटे लेने वाले लोग हैं वो ज्यादा भी खाते हैं। तो खर्राटे, मोटापा, डायबिटीज एक दूसरे के बहुत बड़े चिट्टे पिट्टे यार है। इन सबको तोड़ो, स्टार्ट करो उज्जयी से। टाइटन अप करो अपने थ्रोट मसल्स, इनर थ्रोट मसल्स, और आराम से नासिका से छोड़ें। ये वापस रिपीट कर रहा हूं, 1 मिनट में 5-6 बार, ऐसे 5 से 10 मिनट करना है। वजन 5 से 10% कम करना है। कैसे करना है? वजन कम अगर नहीं हो पा रहा है तो टच में आइए, बिल्कुल प्यार से अच्छे से करवा के लेंगे आपसे। और सोते वक्त थोड़ा साइड में सोने से अच्छा रहता है, लेकिन ओवरऑल आपने आपका टोनिंग जो है मसल्स का, ये पूरे इलाके का, नासिका का, वो बढ़ाना है। वजन कम करके थोड़ा तगड़ा घोड़ा बनना है, ठीक है। तीनों बीमारियों से दूर भागे। खर्राटे, डायबिटीज, मोटापा आपके लिए अच्छे नहीं है और खर्राटे नॉर्मल चीज नहीं है।